आज तक रेडियो सुनता है सारा जहां। फैक्ट चेक। नमस्कार, मैं हूं बालकृष्ण, एडिटर फैक्ट चेक इंडिया टुडे ग्रुप। मध्य प्रदेश में उपचुनाव को लेकर चुनावी सरगर्मी शुरू हो चुकी है। जैसा कि आपको पता है कि मध्य प्रदेश में 27 सीटों पर उपचुनाव होने जा रहे हैं और ये उपचुनाव होने के बावजूद अहम इसलिए हैं क्योंकि इन चुनावों से, इन 27 सीटों पर चुनाव से जो नतीजा निकलेगा उससे काफी कुछ ये तय होगा कि शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बने रहेंगे या नहीं। जाहिर है कि इसलिए मध्य प्रदेश के तमाम नेता, चाहे वो शिवराज सिंह चौहान हो, चाहे कमलनाथ हो और दूसरे नेता, चुनावी तैयारी में लग गए हैं। और इसी चुनावी सरगर्मी के बीच में एक ऐसा वीडियो सोशल मीडिया पर खूब शेयर हो रहा है जिसमें कुछ ऐसा दिख रहा है जिस पर यकीन करना मुश्किल है। इस वीडियो में ये कहा जा रहा है कि शिवराज सिंह चौहान खुद जब एक सभा में लोगों से ये पूछ रहे थे कि उन्हें शिवराज सिंह पसंद है या कमलनाथ पसंद है मुख्यमंत्री के तौर पर, तो लोगों ने कमलनाथ के नारे लगाए। क्या है इस वीडियो की सच्चाई, पता किया हमारे साथी अर्जुन डियोडिया ने। अर्जुन, सबसे पहले मुझे ये बताइए कि इस वीडियो को, जिसमें कि ऐसा दिखता है कि शिवराज सिंह चौहान किसी चुनावी सभा में है, इस वीडियो और जब वो पूछते हैं कि उनको कमलनाथ ज्यादा पसंद है या शिवराज सिंह चौहान ज्यादा पसंद है, लोग कमलनाथ के नारे लगाते हैं। इस वीडियो की सच्चाई बताने से पहले हमें ये बताइए कि क्या इस वीडियो को बहुत सारे लोगों ने शेयर किया है और क्या किसी बड़े कांग्रेस के नेता ने भी इसको शेयर किया है? जी बाला, इस वीडियो को मध्य प्रदेश के कांग्रेस ट्विटर हैंडल से शेयर किया गया है। सबसे पहले ऐसा लगता है कि इस वीडियो को वहीं से शेयर किया गया और उसके बाद इस वीडियो को और भी लोगों ने शेयर किया। इसमें दिग्गज नेताओं में मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह भी आते हैं। उन्होंने भी कांग्रेस के जिस ट्वीट को कांग्रेस ने किया था उसी ट्वीट को एज इट इज ट्वीट किया है। और इस वीडियो में भी हम सुन सकते हैं कि जो जनता है वो कमलनाथ के नारे लगा रही है। तो इस वीडियो को दिग्विजय सिंह और एमपी कांग्रेस ने ट्वीट किया है और साथ ही कुछ और भी नेता हैं, ट्विटर पे कई वेरीफाइड यूजर्स हैं जिन लोगों ने इस वीडियो को ट्वीट किया है। यानी कि अगर ये वीडियो वायरल होता है तो कांग्रेस को इससे काफी फायदा होगा, क्योंकि इसको देखकर, इस वीडियो को अगर कोई देखे और इसको सच माने तो ऐसा लगता है कि वहां पर शिवराज सिंह चौहान की सरकार से लोग काफी नाराज है। क्या ऐसा है? जी बिल्कुल। इसको अगर आप वीडियो को कोई भी इंसान पहली बार देखेगा तो उसको यही लगेगा कि शिवराज के जनता से पूछने के बाद जनता ने कमलनाथ का नाम लिया है। तो इससे बिल्कुल जो है जनता को ये लग सकता है कि हाँ, जनता जो है कमलनाथ को अगला मुख्यमंत्री चाहती है, ना कि शिवराज सिंह चौहान को। लेकिन इस वीडियो की सच्चाई क्या है? क्या सचमुच, क्योंकि इस वीडियो को अगर देखें अर्जुन, तो जो लोग नारे लगा रहे हैं, जो लोग जवाब दे रहे हैं, उनके ऊपर कैमरा नहीं है, सिर्फ आवाज सुनाई पड़ती है। तो अगर कोई मुख्यमंत्री सभा में ये पूछे कि उनको शिवराज सिंह पसंद है या कमलनाथ पसंद है और लोग उसके प्रतिद्वंदी का नाम ले, तो शायद चेहरे पे बहुत झेप दिखेगी मुख्यमंत्री के, शिवराज सिंह चौहान के, लेकिन ऐसा दिखता नहीं है। कैसे शक हुआ आपको कि ये वीडियो गलत हो सकता है? जी, आपने सही कहा कि अगर हम शिवराज सिंह चौहान की उस समय शक्ल देखें तो बिल्कुल भी एकदम परेशान नहीं दिख रहे हैं, वो एकदम नॉर्मल दिख रहे हैं। उनके जस्ट पीछे खड़े हरदीप सिंह डंग, जो इस समय कैबिनेट मिनिस्टर है मध्य प्रदेश में, उनको भी ऐसा कुछ अजीब नहीं लग रहा है वीडियो में। तो इसको देखते हुए थोड़ा मुझको शक हुआ कि ये वीडियो फर्जी है। और ऐसा होना बहुत मुश्किल है कि अगर कोई मुख्यमंत्री पूछता है कि आप अगला मुख्यमंत्री किसे चाहते हैं, तो आमतौर पर यही देखा जाता है कि जनता में से उसी आदमी का नाम उठता है जो इस मंच पे खड़ा हुआ है, क्योंकि समर्थक जो रहते हैं वो उन्हीं के रहते हैं। तो मैं बताना चाहता हूं यहाँ पे कि ये वीडियो सरासर गलत है, फर्जी वीडियो है। इसमें जहां पर कमलनाथ का ऑडियो सुनाई दे रहा है, जहां पे लोग, ऐसा लग रहा है कि लोग कमलनाथ बोल रहे हैं, उस हिस्से को, उस ऑडियो को अलग से जोड़ा गया है। अगर हम असली वीडियो देखें तो उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। ऐसा सिर्फ कमलनाथ का आवाज नहीं आ रही है, लोग अलग अलग नारे लगाते हुए सुनाई दे सकते हैं असली वीडियो में। आखिरी सवाल ये है अर्जुन, लोगों को ये बताइए कि ये वीडियो किस वक्त का है? हम कैसे पक्के तौर पे कह सकते हैं कि वीडियो कहाँ का है, किस समय का है, किस दिन का है? जी बाला, स्वाभाविक है इस समय
जो कांग्रेस के बड़े नेता, बीजेपी के बड़े नेता हैं, वो चुनावी सभाओं में लगे हुए हैं। उपचुनाव आने वाले हैं, कभी भी तारीखें घोषित हो सकती हैं। तो बताना चाहता हूं कि ये वीडियो कल का है, यानी 20 सितंबर का है। कल शिवराज सिंह चौहान मंदसौर गए थे। हरदीप सिंह डंग वहां के पूर्व एमएलए थे, जो कांग्रेस से कुछ दिनों पहले तक एमएलए थे, कांग्रेस पार्टी के थे, लेकिन उन्होंने पार्टी से इस्तीफा देकर बीजेपी में शामिल हो गए थे और उनको बाद में मंत्री पद दे दिया गया था। उन्हीं का वो स्वाभाविक है, वो आने वाले उपचुनाव में बीजेपी की तरफ से उम्मीदवार होंगे और उन्हीं के लिए शिवराज सिंह चौहान उन्हीं के समर्थन में कल मंदसौर गए थे और यहीं पे ये रैली हुई थी, ये जनसभा हुई थी। धन्यवाद अर्जुन। तो आपने सुना कि जो ये वीडियो है जिसमें कि कमलनाथ के बारे में कहा जा रहा है, ये वीडियो एडिटेड है, इसमें आवाज ऊपर से जोड़ी गई है। अगर आपको भी ये वीडियो मिलता है तो आप इसको इस तरह से फॉरवर्ड ना करें, क्योंकि कांग्रेस ने जिस तरह से इस वीडियो को शेयर करना शुरू किया है उसमें सच्चाई नहीं है। कमाते हैं लेकिन बचा नहीं पाते, बचाते हैं तो उससे कमा नहीं पाते। शेयर की चाल, निवेश का हाल, बाजार का तमाशा, इकोनॉमी की भाषा, बॉन्ड, बीमा, सोना, चांदी, सबकी होती है बात। बचाते रहो नारे के साथ। हर शनिवार मैं यानी नितिन ठाकुर आपकी मुलाकात कराऊंगा आपके मनी मैनेजर से।